सब दांत गिरा डाले, दंदा की शहादत पर सब दांत गिरा डाले, दंदा की शहादत पर सब दांत गिरा किस्सा है ये रसूल के दंदान का सुनो, किस्सा है ये रसूल के दंदान का सुनो। जख्मी हुए थे जंग में सरताज अंबिया, एक दांत भी शहीद हुआ इसमें नबी का। हजरत अवैस को लगी जिस वक्त ये खबर, तो गम की लहर दौड़ गई जिस्म के अंदर। फिर आपने कहा कि जो मैं होता वहाँ पर, कर देता अपनी जान नबी पे मैं निछावर। अफसोस नबी से रहा उस वक्त मैं बैद, दंदान मुबारक नबी का जब हुआ शहीद। बर्दाश्त इस गम को भला मैं कैसे करूँगा, प्यारे नबी से उम्र भर शर्मिंदा रहूँगा। उनको नबी के दांत का बेहद हुआ मलाल, दिल में अवैस कर्न के फिर आया ये ख्याल। दंदान मुबारक नबी का जब नहीं रहा, एक दांत अपना तोड़ दूं ये हक करूं अदा। ये सोचते ही तोड़ लिया एक दांत को, ये सोचते ही तोड़ लिया एक दांत को। फिर सोचने